इस वक्त हरियाणवी म्यूजिक इंडस्ट्री में शोक की लहर दौड़ गई है। हरियाणा के मशहूर सिंगर राजू पंजाबी अब नहीं रहे। उनके निधन की खबर से इस वक्त उन्हें चाहने वालों और म्यूजिक इंडस्ट्री में शोक की लहर है। सपना चौधरी के साथ राजू पंजाबी ने कई हिट गाने दिए हैं। उनकी जोड़ी को फैंस काफी पसंद करते हैं। राजू पंजाबी पिछले कई दिनों से हॉस्पिटल में एडमिट थे। बताया जा रहा है कि आज यानी मंगलवार को सुबह 4 बजे उन्होंने अंतिम सांस ली और इस दुनिया को वो हमेशा हमेशा के लिए अलविदा बोलकर चले गए। इंडस्ट्री में उनके साथ काम कर चुके कई कलाकारों ने इसे अपना पर्सनल लॉस भी बताया है, जिसमें प्रदीप बुरा और पूजा हुड्डा का नाम शामिल है। राजू पंजाबी पिछले कुछ समय से बीमार चल रहे थे और एक निजी हॉस्पिटल में उनका ट्रीटमेंट भी चल रहा था। कहा जा रहा है कि राजू पंजाबी का अंतिम संस्कार उनके पैतृक गांव रावतसर में किया जाएगा। राजू पंजाबी महज 40 साल के ही थे। राजू को जॉन्डिस यानी कि पीलिया हो गया था, जिसकी वजह से उन्हें हॉस्पिटल में एडमिट करवाना पड़ा। हालांकि इसके इलाज के दौरान उनकी तबीयत सुधरी भी थी और उनको वहां से छुट्टी भी दे दी गई थी, लेकिन फिर अचानक उनकी हालत बिगड़ने लगी और उन्हें दोबारा हॉस्पिटल में एडमिट करवाना पड़ गया। आपको बता दें, राजू हिसार के आजाद नगर में रह रहे थे और इस खबर के बाद से उनके घर के लोगों में आने जाने का सिलसिला लगातार जारी है। राजू पंजाबी शादीशुदा हैं और उन्हें 3 बेटियां भी हैं। राजू पंजाबी हरियाणा, पंजाब और राजस्थान में म्यूजिक इंडस्ट्री में जाना माना चेहरा है। उनकी अच्छी खासी फैन फॉलोइंग है और उनके पॉपुलर गानों में सॉलिड बॉडी, सैंडल, तू चीज लाजवाब, देसी देसी जैसे तमाम गाने शुमार हैं। राजू पंजाबी के कई गाने सुपर हिट थे और सपना चौधरी के साथ उनके कई गानों को लोग काफी पसंद करते हैं। वो हरियाणवी म्यूजिक इंडस्ट्री के बड़े कलाकारों में गिने जाते थे। देसी देसी ना बोलाकर गाने से राजू पंजाबी उत्तर भारत में भी काफी ज्यादा पॉपुलर हो गए थे। राजू पंजाबी का आखिरी गाना 12 अगस्त को रिलीज किया गया था और तब वो हॉस्पिटल में एडमिट थे। इस गाने का टाइटल था आपसे मिलके यारा हमको अच्छा लगा था, जिसे बनने में करीब 2 साल का वक्त लगा था। फिलहाल सोशल मीडिया पर राजू पंजाबी के फैंस उनको श्रद्धांजलि दे रहे हैं। राजू पंजाबी को एनबीटी की पूरी टीम की ओर से भावपूर्ण श्रद्धांजलि।